रिसेंट समय में मुझे जो लिफ्ट मिला, ये डायरेक्ट दिल्ली तक लिफ्ट मिल गया। मैं तो दिल्ली तक उधर जाने नहीं वाला, क्योंकि दिल्ली में आखिरी में जाने वाला हूँ। तो दिल्ली से थोड़ा पहले जो गाज़ियाबाद है, उसके थ्रू मैं जो उत्तराखंड की तरफ चला जाऊँगा। फिर थोड़ी देर जाने के बाद ही ये जो है खाना वाना बनाएंगे। इसके लिए करीब करीब इनको 4 आवर से भी ज़्यादा समय लग जाएगा। तो इनको वो बोला कि आपको तो 4 आवर जैसे ज़्यादा समय लग जाएगा, तो मैं जो है आगे जाके लिफ्ट मांगता हूँ। अगर मुझे लिफ्ट मिला तो उनके साथ मैं चला जाऊँगा, नहीं मिला तो आपके साथ चला जाऊँगा। फिर आगे जाके जो मैं लिफ्ट मांगने लगा, अगर लिफ्ट मांगा तो आगे चला जाऊँगा, नहीं तो इनके साथ ही चला जाऊँगा।